हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो फिर से आज आपके सामने मैं एक नए अपडेट के साथ आई हूँ। अपडेट जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो रिव्यू ऑफिसर और कंप्यूटर असिस्टेंट का टाइपिंग टेस्ट होने वाला था, फ़िलहाल पोस्टपोन्ड कर दिया गया है। तो आप फिर से जो है अपना टाइपिंग टेस्ट को इम्प्रूव कर सकते हैं और इसको पॉजिटिव वे में ले। एग्ज़ाम तो कुछ दिन बाद हो ही जाएगा। तो मैं खुद टाइपिंग टेस्ट अच्छी तरह से जानती हूँ, हिंदी और इंग्लिश। तो आप कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो आप कमेंट में हमसे पूछ भी सकते हैं। ऐसे मैं आपको बता देती हूँ, आप अपना टाइपिंग टेस्ट में सबसे पहले अपना एक्यूरेसी पर ध्यान दें, उसके बाद अपना स्पीड को बढ़ाएं। एक्यूरेसी के साथ साथ स्पीड को अपना बढ़ाएं। तो चलिए अब मैं वो आपको नोटिस दिखा देती हूँ जो कि इलाहाबाद हाई कोर्ट के द्वारा जारी किया गया है। वो PDF आपको दिखा देती हूँ। तो जैसा कि आप नोटिस देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपका लिखा हुआ है हाई कोर्ट ऑफ जुडिकेचर एट इलाहाबाद। आपका एडवर्टाइजमेंट यहाँ देख रहे हैं RO के लिए और यहाँ फिर CA के लिए। फिर देखिए ये जो जारी किया गया है वो देखिए 23/7/2020 को जारी किया गया है। तो चलिए मैं एक बार आपको पढ़ के दिखा देती हूँ क्या इसमें लिखा गया है। तो देखिए, इट इज़ हेयर बाय इन्फॉर्म टू ऑल कंसर्न दैट द स्टेज 2 एग्जामिनेशन कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट ऑफ रिव्यू ऑफिसर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन 2019, फिर यहाँ एडवर्टाइजर नंबर आपका दिया हुआ है, एंड स्टेज 2 एग्जामिनेशन कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट ऑफ कंप्यूटर असिस्टेंट रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन 2019, फिर यहाँ पर आपका एडवर्टाइजर नंबर दिया हुआ है। शेड्यूल्ड टू बी हेल्ड ऑन 29/7/2020 हैज़ बीन पोस्टपोन्ड, जो कि 29/7/20 को एग्ज़ाम होने वाला था वो पोस्टपोन्ड किया जा चुका है। नेक्स्ट शेड्यूल ऑफ एबव स्टेट एग्जामिनेशन शैल बी नोटिफाइड इन ड्यू कोर्स। तो यही नोटिस आपको बताना था। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना बिल्कुल मत भूलिए। थैंक यू वॉचिंग फॉर दिस वीडियो।